बेनाडिल सिरप गाढ़े बलगम को पतला करने में मदद करता है और इसके चिपचिपेपन को कम करता है, जिससे कफ को हमारे श्वास नली से बाहर निकलने में आसानी होती है। इसके सेवन से सांस अंदर लेना और बाहर निकालना आसान हो जाता है। ये सिरप गंभीर एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से निरंतर पानी आना, लगातार छींक आना, गले में खराश अन्य से राहत देता है। इसके अलावा सिरप में सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलाइटिक है जो ब्रोंकियल स्राव को बढ़ाता है, जिसके परिणाम स्वरूप बलगम पतला होकर आसानी से बाहर निकल जाता है। दोस्तों, हर एक दवा का कुछ न कोई साइड इफेक्ट होता है।